हेलो फ्रेंड्स, पीके हेल्थ टिप्स यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कोरेक्स के इन 3 रेंज के बारे में आपको हम परिचित कराएंगे इस वीडियो के माध्यम से। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि कोरेक्स के सिरप के 3 क्वालिटी के आपके सामने रखे हुए हैं, जिसका फर्स्ट नेम है कोरेक्स टी, दूसरा नाम है कोरेक्स डीएक्स, तीसरा नाम है कोरेक्स एलएस। इस वीडियो के माध्यम से हम इन तीनों की विशेषताओं के बारे में आज बात करेंगे और किन किन व्यक्तियों के लिए कोरेक्स का कौन सा सिरप अच्छा पड़ेगा, किस खांसी के लिए कौन सी सिरप बनाई गई है। इस वीडियो के माध्यम से हम आप सबको एक एक करके परिचित कराएंगे। फ्रेंड्स, हम बात करेंगे इस समय कोरेक्स टी के बारे में। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कोरेक्स टी एंटी एलर्जिक, एंटी ट्यूसिव एंड ड्राई सिरप कफ आपको वहां पे लिखा हुआ मिल जाएगा। कफ सिरप है, ये 100 ml का सिरप है जिसका नाम है कोरेक्स टी। इसको फाइजर कंपनी से लॉन्च की है। इसमें कोडीन फास्फेट के साथ एक साल्ट जुट के आने लगा है। पहले सिर्फ कोडीन फास्फेट ही आया करता था, इसलिए इसका नाम बदल के कोरेक्स टी कर दिया गया है। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे इसके MRP के बारे में। आप यहाँ देख सकते हैं फाइजर कंपनी, फाइजर लिमिटेड, इसकी मैन्युफैक्चरिंग आप देख सकते हैं सितंबर 2018 और मई 2020। ये 92 रुपया 20 पैसे की ये सिरप है। ये सिरप अक्सर करके कफ सिरप, जिसके पास बलगम बनते हों, गले में खराश रहती है, उनके लिए ये सिरप कारगर साबित हुआ है। फ्रेंड्स, इस समय जो ठंडी या एलर्जी की वजह से या देख रहे हैं कि किसी किसी को बलगम की समस्या हो जाती है, खांसी ठीक नहीं हो पाती है कई दिनों से, उनके लिए ये कोरेक्स टी सिरप बहुत ही कारगर साबित होगा। फ्रेंड्स, इसमें कोडीन फास्फेट है, ये कफ को हटाने में बहुत मददगार साबित हुआ है। इसीलिए जिन व्यक्तियों को कोरेक्स टी या फिर जिन व्यक्तियों को कफ की समस्या होती है, वो कोरेक्स टी सिरप का इस्तेमाल करके अपने खांसी को पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स, हम बात करेंगे कोरेक्स टी के बाद इसके अंदर के पैक के बारे में। आप ये देख सकते हैं कोरेक्स टी, ये अंदर का इसका पैक है। जैसे कार्टून पे पैक बनाया गया है, उसे सेम तरीके से अंदर भी इसको बनाया गया है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपायरी, सारी चीजें अंदर भी आपको उपलब्ध मिल जाएंगी। फ्रेंड्स, ये इसका कैप है। आप एडल्ट के लिए 10-10 ml 3 बार इसको इस्तेमाल किया जाता है, जिससे उनकी खांसी पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। अब फ्रेंड्स, हम कोरेक्स टी के बाद अब हम आपको बताएंगे कोरेक्स डीएक्स के बारे में। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कोरेक्स डीएक्स। ये कोरेक्स डीएक्स जो होता है वो ड्राई कफ के लिए होता है। जिन व्यक्तियों को सूखी खांसी आती है, अर्थात जिनके पास बलगम नहीं बनती है, सिर्फ गले में खराश होने की वजह से बार बार खांसी का समस्या उत्पन्न करती है, या कोल्ड की वजह से होती है, तो या गले में इन्फेक्शन की वजह से होती है, तो उन व्यक्तियों के लिए कोरेक्स डीएक्स का इस्तेमाल करना चाहिए। अर्थात सूखी खांसी के लिए ये कारगर साबित हुआ है। सेम कंपनी से लॉन्च करती है। इसकी भी MRP 93 रुपये ही है और फाइजर कंपनी से बनाती है। ये इसका पैक हुआ फ्रेंड्स, ये कोरेक्स डीएक्स आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसके कैप पे फाइजर की लोगो लगी हुई है। आप यहाँ से इसे चेक कर सकते हैं और ये आपको किसी भी जनरल स्टोर पर कोरेक्स डीएक्स के नाम से आप इसे ले सकते हैं और अपने खांसी को पूरी तरीके से, सूखी खांसी को ठीक कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट बार कोरेक्स एलएस के बारे में हम आपको दिखाएंगे। ये रहा स्क्रीन पे आप कोरेक्स एलएस। फ्रेंड्स, आपको एलएस की वजह से लग रहा होगा ये सल्बूटामॉल, जिस व्यक्तियों को खांसी की वजह से अधिकतर सांस फूलने की समस्या हो जाती है, सांस को तेजी से लेना पड़ता है, तो उन व्यक्तियों के लिए लीवोसल्बूटामॉल, एम्ब्रोक्साल और गायनोफिनिन, इन तीनों को जोड़कर बनाया गया है कोरेक्स एलएस। अर्थात जिन व्यक्तियों को खांसी के साथ साथ सांस फूलने की अधिक समस्याएं होती हैं, तो उन व्यक्तियों के लिए कोरेक्स एलएस अधिक कारगर साबित हुआ है। ये एक्सपेक्टोरेंट है, ब्रोंकाइडिटर होता है। ये जिनको गले में इन्फेक्शन हो जाती है, फेफड़े में इन्फेक्शन हो जाता है, इसी वजह से उनको सांस लेने में समस्या हो जाती है, उनके लिए कोरेक्स एलएस ये फाइजर कंपनी लॉन्च करती है। इन तीनों सिरप का अलग अलग काम होता है और फाइजर कंपनी इसे अलग अलग नाम से लॉन्च भी की है। अब हम इसके यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके कॉम्बिनेशन में कितने कितने कंटेन किए गए हैं। आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं।
लीवोसल्बूटामॉल को 1 mg, एम्ब्रेक्सॉल को 30 mg और गाइनोफिनिन को 50 mg कंटेन करके इसे 5 ml में बनाया गया है। अर्थात जिन व्यक्तियों को या एडल्ट व्यक्ति हैं उन्हें 10 ml दिन भर में 3 बार कोरेक्स एलियस का सेवन करना चाहिए। अब फ्रेंड्स, अब हम इसके एमआरपी की बात कर लें। आप यहाँ देख सकते हैं एमआरपी इसकी यहाँ पे कार्टून के ऊपर छपी होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग दी हुई है मई 2018 और इसकी एक्सपायरी डेट है अक्टूबर 2019। इसकी एमआरपी उन सबसे कोरेक्स टी और कोरेक्स डीएक्स से थोड़ा कम है। इसकी एमआरपी 85 रुपये है और ये भी आपको किसी भी जनरल स्टोर पर आप ले सकते हैं फाइजर के नाम से। अब हम फ्रेंड्स आप तीनों को एक साथ कोरेक्स टी को बताते हैं। इस बार मैं कोरेक्स टी को तीनों रेंज आपको दिखा रहा हूँ। फिर से आप ये देख सकते हैं स्क्रीन पर कोरेक्स टी, उसके बाद कोरेक्स डीएक्स, उसके बाद कोरेक्स एलियस। ये 3 क्वालिटियों के सिरप इस समय मार्केट में चल रहे हैं जिनके अलग अलग काम होते हैं और ये फाइजर कंपनी एक ही कंपनी है जो कि इन तीनों सिरप को बनाती है। और इस समय मार्केट में सबसे अधिक पॉपुलर पे है कोरेक्स टी सिरप, जो कि सबसे अधिक मार्केट में बिक रही है। ये अक्सर करके लोग सभी प्रकार के खांसियों में इसका इस्तेमाल करके अपने खांसी को पूरी तरीके से ठीक कर ले रहे हैं। और कोरेक्स डीएक्स भी थोड़ा सा पॉपुलेशन में इस समय पॉपुलर हो चुका है, जो कि मार्केट में थोड़ा कोरेक्स टी से कम बिक रहा है। लेकिन कोरेक्स एलियस का अभी तक कोई मार्केट में डिमांड ज्यादा नहीं हो पा रही है। फ्रेंड्स, हम उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आप सबको बहुत पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स पसंद आए हो तो हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि और भी लोगों को इन सब दवाइयों के बारे में जानकारी मिल सके और उनका वो लाभ उठा सके। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।